अकड़ के चलते हैं पूरा टाइम, उससे आप कॉन्फिडेंस नहीं लगते, उससे आप इनसिक्योर लगते हैं। इट कैन मेक योर आउटफिट फ्रॉम लेट्स से अ बेसिक वन 6 to 7 to directly 10 out of 10. Tell me this guys, sometimes when you open your wardrobe, आप देखते हैं और आप कहते हैं यार ये कपड़े मैंने लिए ही क्यों हैं, मैंने पहनता ही नहीं हूँ ढंग से, आई डोंट फील दैट वे व्हेन आई वेयर देम, आई डोंट फील अ सर्टेन वे व्हेन आई वेयर दीज क्लोथ्स। वो होता है बिकॉज लेट्स से आपने वार्डरोब पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, आपके पास और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं अपनी लाइफ में काम करने को, लेट्स से योर वर्क, योर 9 to 5 जॉब। दैट्स ओके, आई गॉट यू। I've got 6 style tips in order to make you feel put together and chic every time you wear your garment. So if that sounded interesting guys, stick with me till the end of this video and I'll make sure कि आपको हर एक पॉइंट ढंग से समझ आए। अंदर से शुरुआत करते हैं, आपके अंडरगारमेंट्स। मैंने देखा है कई लोग अपने अंडरगारमेंट रिपीट करके पहनते हैं। दैट इज नॉट समथिंग यू शुड डू बिकॉज ऑफ द रीजंस ऑब्वियस है, जो कि आपको बैक्टीरियाज वहाँ पे होंगे, इचिंग होगी, एंड व्हेन यू डूइंग इचिंग इन द पब्लिक दैट्स नॉट गुड मैन। स्टिक विद वन रूल, इफ यू वेयर सम अंडरगारमेंट वंस अ डे, you make sure that you're changing it the next day, no matter if they are clean, if they look clean or if they smell clean. बहुत लोग एक और मिस्टेक करते हैं when it comes to undergarments, especially guys, they don't wear a top underneath, जो कि हमारी कहते हैं बनियान। बनियान पहनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपके बैक्टीरियाज या फिर आपके जो बॉडी ओडर या बॉडी स्वेट है वो डायरेक्टली आपके क्लोथिंग पे ना दिखे। मेक श्योर दैट यू वेयर अंडरगारमेंट्स प्रॉपरली अकॉर्डिंग टू योर बॉडी साइज एंड प्रपोर्शन। बहुत से लोग मैंने देखा है टाइट अंडरगारमेंट्स, टाइट बनियान पहन लेते हैं, उसकी वजह से उनका पोस्चर ऐसे हो जाता है। नो, दैट्स नॉट कूल। ठीक है, आपने अपने साइज के हिसाब से अंडरगारमेंट्स लेने हैं। सेम विद द अंडरवेयर, व्हाट आई सजेस्ट इज टू वेयर वी शेप फॉर मेन, and I've tried all three, the boxers, the trunks and the V-shape. V-shape is what makes me feel not so exposed and keeps my sack in place. So वो मेरे से सूट करता है। आप ट्रंक्स भी ट्राई कर सकते हैं, डोंट गो फॉर द बॉक्सर्स इन माई ओपिनियन, दैट्स टू लूज। ठीक है, सेकेंड थिंग, लेट्स टॉक अबाउट फुटवेयर। इट कैन मेक योर आउटफिट और इट कैन ब्रेक योर आउटफिट। व्हाट आई सजेस्ट इज आप लिमिटेड फुटवेयर रखें, लेकिन आप उन पर ज़्यादा इन्वेस्ट करें। फॉर एग्जाम्पल, मैंने देखा है कि लोग कंफर्ट की बजाय ब्रांड्स पे जाते हैं, वो 2000 रुपये भी खर्च कर रहे हैं, लेकिन उसमें वो कंफर्ट नहीं है। ठीक है, वो लॉन्जेटिविटी नहीं मिलती उन शूज से। वो क्यों नहीं मिलती? फॉर एग्जाम्पल, मोस्ट पीपल डोंट स्पेंड ऑन गुड क्वालिटी लेदर या वीगन लेदर जो गुड क्वालिटी का है। माई प्रेफरेंस इज ऑलवेज लेदर, क्योंकि वो लास्ट लॉन्ग करते हैं और मेरे को अपने शू ड्रॉप में लिमिटेड चाहिए। इफ यू आर नॉट द काइंड ऑफ पर्सन हु लाइक्स टू कलेक्ट शूज, व्हाट आई सजेस्ट इज टू ऑलवेज इन्वेस्ट इन कंफर्ट प्लस ड्यूरेबिलिटी। ठीक है, लुक्स तो अपने आप अच्छा लगता है व्हेन यू आर फीलिंग कॉन्फिडेंट इन दैट वेयरिंग दोस। ठीक है, उसके अलावा शू केयर पे बहुत ध्यान दें। मैंने देखा है कि लोग वाइट स्नीकर्स पहनते हैं जो कि बहुत ही ट्रेंडी हैं, 90s से चलते आ रहे हैं, बट वो उन्हें क्लीन नहीं रख पाते। जो मेरा सजेशन है वो इस टाइप के शूज़ हैं जिनके सोल में एक दूसरे कलर का सोल है उनका। What one more thing I suggest which is going to make a hell lot of difference in the looks of your shoes is to invest in a shoe tree. ठीक है, for obvious reasons, because it keeps your shoe intact, in shape. My third important thing is going to be accessories. Investing in accessory is the new thing I have adopted in my life, and I'm exploring it pretty well because it can make your outfit from, let's say, a basic one 6 to 7 to directly 10 out of 10. मेरा जो कलर टोन है मेरे वार्डरोब का बहुत ही बेसिक है, सराउंडेड बाय है ओनली न्यूट्रल कलर्स, क्योंकि वो एवरग्रीन होते हैं। अगर आप भी इस स्टेटमेंट को फॉलो करना चाहते हैं तो आई सजेस्ट कि आप ज्वेलरी में इन्वेस्ट करें। अ रिंग, अ नेकलेस विच मीन्स समथिंग टू यू, अ ग्रेट वॉच, इट कैन एलिवेट योर आउटफिट वेरी इजीली एंड एफर्टलेसली। ठीक है, मुझे तड़कते भड़कते कपड़े पहनना बहुत ही कम पसंद है। न्यूट्रल कलर्स आर द वे टू गो, विच ब्रिंग्स मी ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट, स्टफ योर वार्डरोब इनिशियली विद न्यूट्रल कलर्स ओनली। उससे क्या होगा कि आपको कलर्स के साथ खेलना आ जाएगा, आपको पता लग जाएगा कि कौन सा कलर किस ओकेजन में बेस्ट मैच होता है, कौन सा कलर मेरे को किस तरह फील कराता है। ये थोड़ी सी ओवरवेलमिंग बात लग रही होगी, बट यू विल अंडरस्टैंड वंस यू फॉलो इट। ब्लू, ब्लैक, ग्रे, वाइट, नेवी, ग्रीन, ऑलिव ग्रीन, ब्राउन, अर्दी कलर्स
न्यूट्रल कलर्स, उसके बाद कलर्स लाइक ऑरेंज, पिंक. सो इट्स गोइंग टू लुक वेरी ऑथेंटिक ऑन योर लुक, बिकॉज हम जैसा फील करते हैं उस हिसाब से ही हमें कपड़े पहनने चाहिए. नंबर 5वां पॉइंट क्या होने वाला है, नॉट रिलेटेड टू फैशन बट इट्स मोर लाइक अ स्टाइल टिप आई वांट टू गिव यू गाइस, इज योर पॉस्चर. ठीक है, आपके पॉस्चर से बहुत कुछ पता लग जाता है. आप जिस तरह खड़े होते हैं, अगर आप ऐसे यूं खड़े हैं तो दैट मीन्स यू फीलिंग शाई इन अ क्राउडेड प्लेस एंड यू नॉट फीलिंग वेरी पावरफुल. ऑन द अदर हैंड, इफ यू आर स्टैंडिंग एंड फीलिंग लाइक यू ओन द डैम रूम व्हेन यू एंटर इट, तो उससे क्या है कि और लोग जो आपके आसपास हैं उनको वो वाइब्स मिलेंगी कि यार ये बंदा तो कितना कॉन्फिडेंट है. ठीक है, आपको उन्हें फील करवाने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद पता लग जाएगा उनको कि यार दिस गाय इज़ रियली कॉन्फिडेंट हिमसेल्फ बिकॉज ऑफ द पॉस्चर ही इज़ स्टैंडिंग इन. इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने लैट्स फैला के बैठ जाए उधर और ये पूरे. मैंने देखा है बहुत लोग जो फेक टाइप ऑफ मैस्कुलिन बिहेवियर शो करना चाहते हैं, वो अपने अकड़ के चलते हैं पूरा टाइम और सीरियस रहते हैं. ये उससे आपकी मैस्कुलिनिटी प्रूव नहीं होती, उससे आप कॉन्फिडेंस नहीं लगते, उससे आप इनसिक्योर लगते हैं. बट इफ़ यू स्टैंडिंग इन योर ओरिजिनल स्टैंस लाइक सो उससे पता लगता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हैं अंदर से. ठीक है, एंड इट कैन डेफिनेटली मेक यू फील बेटर इफ़ यू वर्क ऑन योर स्टैंस. सो लेट्स से आपका पॉस्चर थोड़ा सा झुका हुआ है नेचुरली, आपकी बैड हैबिट्स की वजह से, फ़ोन चलाने की वजह से आपका पॉस्चर थोड़ा सा लाउजी हो गया है. तो मैं क्या करूँगा, जिम जाऊँगा, बैक की एक्सरसाइज मारूंगा और रेयर डेल्स की एक्सरसाइज मारूंगा. माई लास्ट एंड माई फेवरेट टिप फॉर यू गाइज इन ऑर्डर टू फील chic and put together all the time you put on an outfit is to always prefer quality over quantity. वार्डरोब बनाने का इसका मतलब ये नहीं कि आप कपड़े ही कपड़े ऐड करते जाएं. It's not at all important for a person to have more clothes in his wardrobe in order to look like that he is kind of person who carries himself nicely. आपको बस कुछ बेसिक चीज़ों पर ध्यान देना है. Invest in quality more than quantity. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने बताया, 3 से 4 शूज अपने वार्डरोब में रखिए, 5 से 6 कलर से शुरुआत करिए अपने वार्डरोब में. टी शर्ट का एग्जाम्पल लेते हैं, क्रू नेक, वी नेक, पोलो नेक, स्कूप नेक, डीप वी नेक, कितने तरह की टी शर्ट है और उसके अलावा कितने तरह के कलर्स. अब मैं ये थोड़ी करूंगा कि वी नेक में भी 5 कलर की टी शर्ट ले लूँ, क्रू नेक में भी 5 की ले लूँ, पोलो में 5 की ले लूँ. जो मेरा स्टाइल है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक ऑफिस गोअर हूँ तो मेरे वार्डरोब में पोलो नेक सबसे ज़्यादा होंगी बिकॉज उसमें कॉलर होता है, वो थोड़ी सी सीरियस होती हैं, थोड़ी सी फॉर्मल होती हैं. दैट्स इट फॉर मी इन दिस वीडियो गाइज. इफ़ यू फाउंड दिस वीडियो ऑफ अ लिटिल हेल्प, मेक श्योर यू गिव दिस वीडियो वन ऑफ दीज. कमेंट डाउन बिलो आपको वीडियो कैसी लगी और आपको किस तरह का कंटेंट चाहिए फ्यूचर में लाने की कोशिश करूँगा. बिल्कुल स्टाइल, फिटनेस और फैशन से रिलेटेड मैं इस वीडियो में, इस चैनल में बात करता हूँ. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.